हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल रियल टू रियलिटी। आज हम बनाएंगे चिकन कबाब। प्लीज़ इंग्रेडिएंट्स नोट कीजिएगा। हमें लगेगा मिंस्ड चिकन, कोरिएंडर लीव्स, ग्रीन चिलीज और गार्लिक और जिंजर को चॉप किया हुआ है, और मीडियम साइज़ का ऑनियन लगेगा जो हमने चॉप किया हुआ है। बहुत इजी रेसिपी है ये भी। और सूखे मसाले में लगेगा ग्राम फ्लावर, चिली पाउडर, गरम मसाला और सॉल्ट टू टेस्ट। और फ्राई करने के लिए ऑयल लगेगा। हम एक पैन लेंगे, इसे हमने मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है, और अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। थोड़ा सा गर्म होने दीजिएगा। इसमें हम ऑनियन डाले हैं अभी। इसे ट्रांसपेरेंट होने तक ही इसे पकाना है। अब हम इसमें गार्लिक डालेंगे एंड जिंजर डालेंगे। इसमें ग्राम फ्लावर डालिए, क्योंकि हमें थोड़ा सा वो बाइंडिंग के लिए लगेगा। अच्छे से मिक्स कीजिएगा। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है और अच्छे से फ्राई भी हो गया है ऑनियन। अभी हम ग्राइंडर के जार में मिन्स चिकन डालेंगे। अभी इसमें कोरिएंडर लीव्स, ग्रीन चिलीज, इसमें हम अभी डालेंगे रेड चिली पाउडर और गरम मसाला डालेंगे अभी, और सॉल्ट डालेंगे। आप टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट डालिएगा। और जो हमने ये पेस्ट बना के रखा हुआ है ऑनियन का, वो भी मिक्स करेंगे उसमें और ग्राइंड करेंगे अभी इसे। देखिए हमने ग्राइंड कर चुके हैं। अब इसके हमें टिकिया बनानी है, लेकिन फ्लैट बनाना है क्योंकि अच्छे से फ्राई हो कर सके हम। अब टिकिया मैं बना देती हूँ इसका। इसे पानी से टच करके बनाना पड़ेगा टिकिया। मैंने बना दिया है, क्योंकि स्टिकी हो जाता है, इसलिए पानी के हेल्प से बनाना पड़ेगा आपको। एक पैन लीजिए, इसे ऑयल डालिएगा फ्राई के लिए। थोड़ा गर्म हो चुका है, इसमें हम एक एक करके टिकिया डालेंगे। एक एक करके टिकिया डालिएगा। इसे सिर्फ हमें गोल्डन ब्राउन कलर आना चाहिए इसमें। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चिकन जल्दी पक जाता है। अभी हम फ्लिप करके देखेंगे कि हमारा गोल्डन ब्राउन हुआ है कि नहीं। वन साइड आप देख सकते हैं, हमारा वन साइड गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब सेकंड साइड हम गोल्डन ब्राउन होने देंगे।
सेकंड साइड देखेंगे। सेकंड साइड भी हमारा हो चुका है। इसमें आप मीडियम फ्लेम पे ही रखिएगा, ज़्यादा हाई मत कीजिएगा, क्योंकि कलर तो आ जाएगा गोल्डन ब्राउन जल्दी, बट अच्छे से पकेगा नहीं है। इसे मीडियम फ्लेम पे ही आपको बनाना है। बहुत इजी है, ये सिंपल है रेसिपी, आप कोई भी बना सकता है। हमारा हो चुका है चिकन कबाब रेडी। एब्जॉर्बेंट पेपर में निकालिएगा, इसका ऑयल सब पूरी तरह से निकल जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा चिकन कबाब रेडी हो गया है। इसे आप ग्रीन चिली या सॉस के साथ आप सर्व कीजिएगा, और इसे आप साइड डिश भी यूज़ कर सकते हैं लंच एंड डिनर के लिए। अब मैं इसमें थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ टेस्ट के लिए, इसका टेस्ट थोड़ा सा एनहेंस हो जाएगा। बहुत ही सिंपल रेसिपी है ये, और इजी भी है, कोई भी बना सकता है इसे। और आपको अगर ये रेसिपी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और ऐसे ही मैं अच्छे अच्छे डिश बना के आपको दिखाऊंगी। थैंक यू।